Hi guys, this is me and you are watching my channel टेक्नोजीत। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कुछ एयरसॉफ्ट टॉय गन्स के बारे में। दोस्तों, मैंने इसे कल ही खरीदा है, तो चलिए हम इसे खोल के देखते हैं इसमें क्या है। आप अपने बच्चों के लिए भी इसे ले सकते हैं। अमेज़ॉन पे ये सेल लगी है इसकी, तो आप उससे ले सकते हैं। चलिए अब हम इसे खोलते हैं। देखिए, इसके अंदर ऐसा कुछ है। इसमें ये बुलेट से ऐसी कुछ बॉल से ये और यहाँ पे लिखा है डू नॉट शूट एट एनी ह्यूमन और एनिमल। इसलिए अगर आपने इसे खरीदा है तो प्लीज़ किसी इंसान या किसी एनिमल पे इसे चलाइए मत। तो चलिए अब हम इसकी गन को निकालते हैं। देखिए, इसकी गन कुछ ऐसी है। और ये जो यहाँ पे दिख रहा है ये लेज़र है। हम इसे निकालते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये लेज़र है। इससे आपका निशाना गलत नहीं हो सकता। तो चलिए हम इसे लगाते हैं ऐसे। और फिर यहाँ पे जो ये बटन दिख रहा है इसे दबाने से यहाँ से आप बुलेट इंसर्ट कर सकते हैं इसमें। मैंने बहुत सारे बुलेट्स इसमें डाल दिए हैं। और फिर अब हम इसे लोड करते हैं। इसे खींचना पड़ता है ज़ोर से। और फिर हम यहाँ पे बुलेट दिखी नहीं, लेकिन निकले यहाँ से। हम कहीं और निशाना लगाते हैं। तो चलिए, जैसे कि आप देख सकते हैं हम यहाँ पे निशाना लगाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत दूर जाता है इसका निशाना। हम कहीं और लगाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हम वहाँ पे लगाते हैं। देखिए, बहुत दूर गया है ये बुलेट। तो मेरी ये गुजारिश है कि आप इसे किसी भी ह्यूमन और एनिमल पे यूज़ ना करें। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। और ऐसे कुछ रिव्यूज़ चाहिए तो मुझे कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।